बाचे तो हैं, कुछ देशभक्ति के मंत्र हमने आकर बाचे तो हैं, हम देशद्रोह के सर पर चढ़कर नाचे तो हैं, हम देशद्रोह के सर पर चढ़कर नाचे तो हैं। मैं आज आपको एक कविता सुनाने जा रहा हूं, जिसमें मैं उन देश के जवानों की कुछ इरादे लेकर आया हूं, जो कहते हैं ना मुझको दौलत चाहिए, ना मुझको शोहरत चाहिए, बस मुझे अपने देश के प्रति लगाव और उसके प्रति मरने में जो आनंद है बस वही चाहिए। मैं अपनी कविता शुरू करूं कि दौलत ना अता कर ना मौला, दौलत ना अता कर ना मौला, बस इतना अता कर ना चाहिए, जन्नत ना अता कर ना मौला। शमाए वतन की लौ पर जब, शमाए वतन की लौ पर जब कुर्बान पतंगा हो, ओठों पे गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो, ओठों पे गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो। आप लोग भी गाइए साथ में, आनंद और बढ़ जाएगा। बस एक दुआ ही सुने सदा बर्फीली मस्त हवाओं में, बस एक दुआ ही सुने सदा बर्फीली मस्त हवाओं में, बस एक हवा ही चले सदा बर्फीली मस्त हवाओं में। जीते जी जिसका मान रहे, मरकर मर्यादा याद रहे, हम रहे कभी ना रहे मगर इसकी सजदज आबाद रहे। गोधरा ना हो, गुजरात ना हो, ना गोधरा जैसी क्रिया हो, ना गुजरात जैसी प्रतिक्रिया हो, रो तो दोनों में बराबर रोइएगा, नहीं तो लोग आपको देशद्रोही समझेंगे। गोधरा ना हो, गुजरात ना हो, इंसान ना नंगा हो, ओठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो, ओठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो। गीता का ज्ञान सुने ना सुने पर इस धरती का यश गान सुने, गीता का ज्ञान सुने न सुने इस धरती का यश गान सुने, हम शब्द कीर्तन सुन न सके पर जय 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 गान सुने। परवरदिगार मैं तेरे द्वार, परवरदिगार मैं तेरे द्वार, ले पुकारिए कहता हूँ। अब मैं उन सभी मुसलमानों को हाथ जोड़कर सशस्त्र नमन करूंगा, जिन्हें हमारे देश में हिंदू मुसलमान जैसे कोई भी दंगे नहीं चाहिए, उन्हें सिर्फ एक शांति और अमन जैसा भारत चाहिए। जो हमारी माताएं बहनें जम्मू में जाती हैं उस माँ के दर्शन करने, तो उन्हें अपने पालकी में बिठा के कंधों में उठा के लेके जाते हैं माँ के पास, क्योंकि उन्हें शांति अमन चाहिए। तो ये दो पंक्तियां उनके लिए अर्ज कर रहा हूँ। परवरदिगार मैं तेरे द्वार, ले पुकारिए कहता हूँ, चाहे अजान ना सुने कान पर जय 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 हिंदुस्तान सुने। जन मन में इस मन में उस मन में, जन मन में उच्छल देश प्रेम का जलद तरंगा हो, ओठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो, ओठों पर गंगा हो, हाथों में तिरंगा हो। और अंत में मैं अपनी कविता खत्म करने से पहले कुछ मुक्ता सुनाना चाहूंगा, जिनमें ज्यादा कुछ खास तो नहीं है मगर काफी प्रसिद्ध कर दिया है आप लोगों ने, और आप लोग को आता है तो आप भी गाइएगा, बड़ा अच्छा लगेगा। कोई दीवाना कहता है, कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी बस बादल समझता है। मैं तुझसे दूर कैसा हूँ, तू मुझसे दूर कैसी है, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है। धन्यवाद।